आज रॉकी बोलेगा नहीं, लंबरगिनी बोलेगी। गांव वाले याद रखेंगे जिस दिन रॉकी आया रोड भी हिल गया। ओए तूने मेरी गाड़ी ठोक दी, आज मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। विधायक हो तो क्या हुआ, लैम्बोर्गिनी वाले से पंगा महंगा पड़ता है। आज तू नहीं बचेगा, मैं तो तुझे आते ही छोड़ूंगा। लगता है मैं बुला रहा हूँ अपने बॉडीगार्ड हल्कू को। हुल्कू, अभी मैं अपनी लोकेशन भेज रहा हूँ, सीधा यहीं आ जा और इस गंजे विधायक को समझा दे कौन का रूल चलता है। आ गया बॉस, आज इस गंदे विधायक को पीट पीट कर जमीन में गाड़ दूंगा। गलती हो गई रॉकी भाई। रॉकी बॉस, आज इसका मैंने पीट पीट कर कीमा बना दिया है।